प्लीज. सो वी विल डिस्कस आस्क योरसेल्फ वन फ्रॉम द चैप्टर अंडरस्टैंडिंग द क्वाड्रिलेटरल्स. नाउ क्वेश्चन नंबर 1 to 6 इज इन फ्रंट. एक्सक्यूज मी सर. यस बोलिए बोलिए सर. वी हैव डन द फर्स्ट वन इन द क्लास दैट डे ओनली. वी हैव टू डिस्कस द सेकंड. फाइन फाइन कूल फाइन कूल. आस्क योरसेल्फ टू. ओके okay, any problem in any question in which you have problem? Question number 1 to 7. Question number 7. Except question number 7, any other question in which you have problem? Except question number 7, any other question in which you have problem? Other than question number 7? Fourth one. Sir, question 6. क्वेश्चन नंबर 4, 6 and 7. क्वेश्चन नंबर 4, 6 and 7. इसके अलावा और कोई सवाल जिसमें कोई समस्या हो? चलो प्रश्न नंबर 4, क्वेश्चन नंबर 4 देखा जाए. HOPE इज ए पैरेललोग्राम. बहुत अच्छी बात है, खुशी की बात है. आई हैव टू फाइंड द एंगल्स बी एंड सी. सी फर्स्ट ऑफ ऑल what you can say from looking at this figure, this angle C will be equal to angle B. Is it so? Angle C will be equal to angle B and angle C will be equal to 30 degree. Can I say like this? That angle C yes, is equal sir. To 30 degree because these are the alternate interior angles. Further, sir, now if angle C is equal to 30 degree, can I say that this angle HOP will be equal to 180 degree minus 70 degree, which is equal to 110 degree? Yes, sir. Because this angle, if I'm saying this angle as 1, and angle 1 plus 70 degree will be equal to 180 degree. Why? Because these are the angles of a straight line. So angle 1 plus 70 degree will be equal to 180 degree. So I can say from here that angle 1 will be equal to 110 degree. Now I'm having angle 1 is equal to 110 degree. Angle C, I already know that this is equal to 30 degree. So, and angle B. So angle B will be how much? Now I want to calculate angle B. So 110 degree plus of 110 degree plus angle C. What was the value of angle C? Angle C was 30 degree. 100 plus 30 degree plus angle B is equal to 180 degree. That gives me angle B is equal to 40 degree. Angle C आपका हो गया 110 degree. Angle C is equal to 30 degree. Angle B is equal to 40 degree. And angle A will be equal to angle 1, and that will be equal to 110 degree. Why? Because the opposite angles of a parallelogram are, because the opposite angles of a parallelogram are sub equal. Ek parallelogram ke opposite angles equal hote hain, aur jo adjacent angles hote hain wo supplementary hote hain. Theek hai? So this is how we have done. Next question that was asked was question number 5. Aap logon ne kaun kaun sa question pucha? 4, 5, 6, 7. No sir, 4, 6 and 7. 4, 6 and 7. ठीक है, चलो next is question number 6. Let us try to understand how to solve question number 6. The perimeter of a square is 40 centimeter. Find its diagonal. See, I know that a square sir, is. Sir, it a... is. एक मिनट, let me finish. Sir, हाँ बोलिए बोलिए. Sir, it is per meter. Is there any difference between per meter and perimeter, or it is printing mistake? It's printing mistake. It's perimeter only. ये मुझे diagonal है A, B, C and D. I want to calculate the value of AC. AC is how much? ठीक है. So I know that in a square, all the sides are equal. All the sides are equal in a square. So I will have 4A is equal to 40. That gives me A is equal to 10. Now, if A is equal to 10, this is 10, this is 10. So this diagonal AC will be equal to 10 root 2.
AC will be equal to 10 root 2, right? Is it okay? Yes, sir. Chup, next. Next question, question number 7. Sir, I have a doubt. Boliye. Sir, in a rectangle, sir, suppose the rectangle is ABCD. Sir, where its diagonals bisect each other, if we take that point as O, then sir, OA will equal to OD, will be equal to OD? No. The diagonals of a, the diagonal, see, the diagonals of a, yes, it will be equal. See, what you are asking, this is a rectangle ABCD, although it is not a rectangle, it seems to me like a square. These are the diagonals, right? The diagonals of a rectangle bisect each other, right? And diagonal is a parallelogram, and and if I'm taking this side as A, now see, these derivations you can do by yourself, okay? Dekho kaise. If I'm taking this side as A, I'm taking this side as B. So my dear friend, BD will be equal to square root of A square plus B square, correct? BD will be equal to A square plus B square. At the same time, AC will also be equal to square root of A square plus B square. Sir, I know that the diagonals of a rectangle bisect each other. So AO will be equal to half of square root of A square plus B square, and this what I call this OD will also be equal to half of square root of A square plus B square, because the diagonals of a rectangle bisect each other and the diagonals are equal also. Why they bisect each other? Because the rectangle is a parallelogram, or parallelogram ke jo diagonals hote wo ek dusre ko bisect karte hai. Yahi kaam hum yahan karna tha. Theek hai sir, kar liya, ab aage badho. What is the next one? What is the next one, bhai? Next one is ABCD is a rectangle with the diagonals AC and BD meeting at O. If find x if OA is equal to 5. Okay, yahi kaam to aap, yahi cheez to aapne puchi thi. I hope this is what you asked, right, Arya? Yeah. Now we have, now since ABCD is a rectangle, I just discussed it. So OA will be equal to, OA will be equal to OD. So what I will have, 5x minus 7 is equal to 4x minus 5. So from here, what I'm getting, x will be equal to 2. Minus 5 plus 7, so x is equal to 2. Okay, sir? Ye ho gaya. Chaliye, aage badhte hain. Okay. Exercise number 1. Exercise number 1. Objective questions. Any question in which you have doubt? Question number 1 to 16. Any question in which you have doubt? Question number 1 to 16, please tell me fast. Bolo yaar. Kya hua, awaaz nahi aa rahi kya? No sir, no doubt. No doubt, sure. Fir yaar, main puchunga to fir aap log. Question number 1 to 16. Any question in which you guys have doubt? Again, I'm asking. Question number 16. Pucho yaar, jaldi jaldi pucho yaar, aisa kya hai? Question number 16. I think yehi wala par figure thi uski. Chalo. Iske alawa aur kisi question mein doubt hai? No sir, 16th only. 16th. Anybody who has solved question number 16? Except those who have asked a doubt. कोई बोल रहा था अभी थोड़ी देर पहले कि कोई doubt नहीं है. Anybody who has solved question number 16? बताओ यार, या तो किया है या तो नहीं किया है. बोलो यार, किया है कि नहीं किया है. Please, if you guys won't respond, I will stop your class now. थोड़ा सा class 7 तक जाइए.
जहां पे हम लोगों ने कुछ कॉन्ग्रुएंसी नाम की कोई एक कॉन्ग्रुएंसी नाम की कोई चीज पढ़ी थी. आई विल बी यूजिंग दैट कॉन्सेप्ट ओनली हियर. भाई देखो, आपको एक चीज दी हुई है, ये वाला एंगल वन, दिस एंगल वन विल बी इक्वल टू एंगल टू, ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स. से यस और नो. फर्दर सर, आई विल हैव एंगल थ्री इज इक्वल टू एंगल फोर. वर्टिकली अपोजिट एंगल्स, यस और नो? यस सर. सर फर्दर मुझे दिया हुआ है कि ई इज द मिड पॉइंट ऑफ बी सी, सो कैन आई से दैट बी ई इज इक्वल टू ई सी? Yes, sir. So, angle side angle, ये angle, फिर ये वाली side और ये angle. So, I can say that triangle EBF is congruent to triangle ECD. Why? By ASA congruency criteria. ये दोनों एंगल्स मेरे इक्वल है बाय एंगल साइड एंगल कॉन्ग्रुएंसी क्राइटेरिया. देयरफॉर सर एफबी विल बी इक्वल टू सीडी. से यस. एफबी विल बी इक्वल टू सीडी. यस सर. वेरी गुड. तो भाई अब जो है मुझसे रिलेशन क्या पूछा है, मुझसे पूछा है कि एएफ का रिलेशन सीडी के हिसाब से, एएफ का रिलेशन एबी के टर्म्स में क्या है. देखो भाई, AB plus FB will be equal to CD. AB plus FB will be equal to CD. No, FB is equal to CD. देखो देखो देखो, relation कैसे निकालेंगे? Forget this step. Just a minute. Otherwise, you guys will get confused. देखो भाई, relation कैसे निकालेंगे? What we have? CD is equal to FB and AF is equal to AB plus FB. AB plus FB and this CD is also equal to AB. क्यों? क्योंकि opposite sides of a parallelogram are equal. Now I can say that AF is equal to 2 times of AB. AF is equal to 2 times of AB. क्योंकि AB was already equal to FB. So I'm having AF is equal to 2 times of AB. तो मेरा जो रिलेशन हुआ वो क्या हो गया, वो रिलेशन जो हुआ मेरा वो ये वाला हो गया कि सर AF is equal to 2 times of AB. That is this option is my correct option. AF is equal to 2 times of AB. This is how the question is to be solved. AF will be equal to 2 times of AB. Right? So this is what you have to do in this question. So आगे बढ़ते हैं. Fill in the blanks. Just find out the questions in which you have doubt. I will be back in this exercise. Any question in which you guys have doubt? No, sir. No, sir. Next exercise. Any question in which you guys have doubt? No, sir. Completed. Very good, sir. चलिए आइए फिर इसके बाद आइए आप लोग एक्सरसाइज सेक्शन बी. ओके, सेक्शन बी एक्सरसाइज नंबर वन. सेक्शन ए हो गया. नो. ओके, एनी क्वेश्चन इन विच यू गाइज हैव डाउट? वेरी शॉर्ट. नंबर वन. Question number one, if an angle of a parallelogram is 2/3 of its adjacent angle, by ek angle agar x hai, if one angle is x, then my dear friend, the other angle will be 2/3 times of x. And I know that the sum of the two adjacent angles of a parallelogram is 180 degree. The sum of the two adjacent angles of a parallelogram is 180 degree. So I will have 5x upon 3 is equal to 180 degree. So x will be equal to 36 degrees. 180 degrees.
कैसा है सर? 36 फाइव होता है 108, सो दिस विल बी 36 एंड 36 मल्टीप्लाइड बाय 3 इज 108. 36 फाइव इज 180 एंड 36 को फिर से जब 3 से मल्टीप्लाई किया तो मुझे मिला 108. सो द एंगल्स विल बी, वन एंगल विल बी 108 डिग्री, अनदर एंगल विल बी 72 डिग्री. खत्म. चलो आगे बताओ, क्वेश्चन नंबर 2, 3, 4, 5. 2, 3, 4, 5. No sir. Okay, चलो भाई ये हो गया. इसके पहले वाला सेक्शन देख लो. ओके यहाँ पे देख लो भाई, ये शायद सेक्शन आगे पीछे हो गए. अब क्वेश्चन नंबर 6, 7, 6 to 11. एनी क्वेश्चन इन विच योर डाउट? क्वेश्चन नंबर 6 to 11. क्वेश्चन नंबर 11. ओके, और कोई सवाल? No sir. Anybody else? Only one person is there in the class. बाकियों का क्या हुआ भाई? बाकियों का क्या हुआ? Sir, nothing. Okay. So you guys don't have doubt, right? चलो क्वेश्चन नंबर 11 की बात करते हैं. Diagonal AC of a rhombus ABCD is equal to one of its side. जो diagonal AC है वो एक side के बराबर है. ठीक है भाई? अच्छा सवाल है. Anybody who has solved this question? Anybody who has solved this question? Yes, sir. How you have solved, tell me. Yes sir, first I drawed a rhombus and name it A, B, C, D. Kar diya. Then I draw the Wait. I'm not interested in asking you. I will ask. He has left the class. Wow. Saksham. Yes, sir. Saksham, have you solved this question? No, sir. Then why were you not asking, sir? Sir, because I had doubt in this question 11. पूछा तो एक ही बच्चे ने यार, आप लोग पूछते भी नहीं हो. चलो anyways. अब मैं क्या बोल सकता हूँ यार आप लोग को सवाल, आप लोग सवाल भी नहीं पूछते. फॉर दैट ऑल्सो यू वॉन्ट समबडी एल्स. ठीक है भाई, देखो नाउ सी, ए बी विल बी इक्वल टू ए डी विल बी इक्वल टू बी डी, देयर फोर दिस होल ट्राइंगल ए बी डी, ए बी इज इक्वल टू बी, ए बी इज इक्वल टू ए डी बिकॉज दिस इज एन इक्विलेटरल, बिकॉज दिस इज अ रॉम्बस. फर्दर ए डी विल बी इक्वल टू बी डी, AD will be equal to BD because it has been given. So now what I will have is, my dear friends, triangle ABD is an equilateral triangle. Now if this triangle is an equilateral triangle, therefore this angle will be 60 degree, this angle will be 60 degree, this angle will be 60 degree and this angle will also be 60 degree. ठीक है सर? ये एंगल 60 डिग्री होगा, ये एंगल 60 डिग्री होगा, ये एंगल 60 डिग्री होगा. अब मेरे को एक बात बताओ कि बाकी के एंगल्स कैसे पता चलेंगे? क्या ये एंगल 60 डिग्री होंगे? ऑब्वियस सी बात है, ये एंगल 60 डिग्री होंगे. आई नो दैट डायगनल इज ऑल्सो ए पैरेललोग्राम, सो द अपोजिट एंगल्स ऑफ ए पैरेललोग्राम आर इक्वल. The opposite equal. Angles of a parallelogram are equal. So if this angle is 60 degree, this angle will also be 60 degree. Sir, if this angle is 60 degree, this is a parallelogram. Dhyan se samajhna. This is a parallelogram. So if this angle is 60 degree, angle C plus angle B will be equal to 120 degree. So therefore, 180 degree. Therefore, angle B will be equal to 180 degrees minus 60 degree, which is equal to 120 degree, which is 120 degrees, sir. Which is equal to 120 degrees. So, my dear friend, this whole angle is equal to 120 degree. So, this angle will be equal to 60 degree.
Similarly, sir, angle B, similarly, sir, this angle will also be 60 degree. So basically what I'm having the angles as 60, 60, 60, 60, 60, 60. Two angles will be of 120 degree and two angles will be of 60 degree. इस क्वेश्चन को अपन एक काम और कर सकते थे. देखो ये तो अपन ने एक मेथड से निकाल दिया. दूसरा मेथड इस क्वेश्चन का क्या था सॉल्व करने का, ध्यान से समझना जो बता रहा हूं. जिन्होंने नहीं पूछा, जिन्होंने नहीं किया और नहीं पूछा वो भी, और जिन्होंने किया और पूछ, जिन्होंने किया जिनको नहीं आया वो भी, और जिन्होंने पूछा वो भी, और जिन्होंने कर लिया वो भी. ठीक है, देयर आर थ्री कैटेगरीज ऑफ द स्टूडेंट इन द क्लास. वन कैटेगरी इज दोज स्टूडेंट्स हु आर नॉट एट ऑल इंटरेस्टेड. जो भी हो रहा है होने दो यार, हमको कोई मतलब नहीं है. सो माय डियर फ्रेंड्स, इट्स जस्ट फॉर योर बेटर फ्यूचर. मेरे सेहत पे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला. आप क्वेश्चन सॉल्व करो या मत करो, मेरी सेहत पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा. लेकिन अगर आप करोगे तो आपके लिए ही अच्छा होगा, बिकॉज दीज थिंग्स आर These things will come again in your ninth standard. आज क्लियर नहीं करोगे तो आगे जाके बहुत ही प्रॉब्लम होने वाली है. One of your friend has left the class when he thought that I would be asking him. He has very nicely left the class. अब देखो इस क्वेश्चन में बेटा कुछ करने की जरूरत ही नहीं थी. इस क्वेश्चन में कुछ करने की जरूरत ही नहीं थी. क्यों ऐसा क्यों बोलते हो आप ऐसा? सर हम तो परेशान हो गए सवाल सॉल्व कर करके. इसलिए जरूरत नहीं थी बेटा, क्योंकि ए बी इज इक्वल टू ए डी इज इक्वल टू ए इज इक्वल टू बी डी ये मेरे को दिया हुआ है. ए बी इज इक्वल टू ए डी इज इक्वल टू बी डी मेरे को दिया हुआ है. इसका मतलब ये तीनों साइड्स किसके साइड्स हो गए? ये तीनों साइड्स हो गए एक इक्विलेटरल ट्रायंगल के. तो सर अगर एक इक्विलेटरल ट्रायंगल के साइड्स हो गए तो ये एंगल सर 60 डिग्री, ये एंगल सर 60 डिग्री और ये वाला एंगल भी सर 60 डिग्री. ठीक है, अब ये वाली साइड इसके इक्वल है ना, ये वाली साइड इसके इक्वल है और ये वाली साइड इसके इक्वल है और ये जो डायगोनल है. नाउ सी AD is equal to CD because this is a rhombus and it is also equal to BC. Further, BD is equal to AD because this is given. और इसका रीजन क्या होगा? प्रॉपर्टी ऑफ ए रॉम्बस, प्रॉपर्टी को प्रॉप लिखा है भाई, देख लेना आप लोग, प्रॉपर्टी ऑफ रॉम्बस. सो सर फ्रॉम हियर व्हाट आई कैन से, सो सर फ्रॉम हियर आई कैन से दैट BC will be equal to CD, will be equal to BD, and that therefore these angles will also be 60 degree. ये भी 60 degree, ये भी 60 degree, ये भी 60 degree. अब देख लो क्या क्या होगा. Angle A is equal to 60 degree, angle C is equal to 60 degree, angle B is equal to 120 degree, and angle D is also equal to 120. बात समझ में आ गई? तो इस तरीके से करोगे तो कुछ भी करने की आवश्यकता ही नहीं है. ठीक है भाई, आगे बढ़ा जाए. लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन नंबर 12, 13, 14, 15. एनी क्वेश्चन इन व्हिच यू आर डाउट? क्वेश्चन 14 एंड 15. क्वेश्चन नंबर 14 प्रूविंग क्वेश्चन 15 14, 15 में डाउट है. 14, 15 में डाउट है. In the figure ABCD is a parallelogram in which angle A is equal to 60 degree. The bisector of angle A and B meet at P. Prove that AP is equal to DP, PC is equal to this and this. देखो भाई, अगर एंगल ए 60 डिग्री है, ध्यान से समझना, अगर एंगल ए 60 डिग्री है सर, तो क्या मैं ये कह सकता हूं एंगल बी विल बी इक्वल टू 120 डिग्री? अगर एंगल ए 60 डिग्री है तो क्या मैं ये कह सकता हूँ कि एंगल बी विल बी इक्वल टू 120 डिग्री? से यस और नो? यस सर. बिकॉज एंगल ए प्लस एंगल बी विल बी इक्वल टू 180 डिग्री. सो इफ एंगल ए, तो एंगल बी विल बी इक्वल टू 180 डिग्री माइनस ऑफ 60 डिग्री विच इज इक्वल टू 120 डिग्री. ठीक है सर, ठीक है सर. अब ये जो एपी है, अब ये जो एपी है, ये एंगल ए का बाइसेक्टर है. सो दिस एंगल विल बी इक्वल टू सर 30 डिग्री. और ये एंगल बीपी जो है, पीबी जो है, वो एंगल बी का बाइसेक्टर है सर. सो दिस एंगल विल बी इक्वल टू 60 डिग्री. ठीक है, अब देखो जरा ध्यान से,
ये वाला जो एंगल एपीबी होगा, ये वाला जो एंगल एपीबी होगा, एंगल एपीबी विल बी इक्वल टू 180 डिग्री माइनस ऑफ 30 डिग्री प्लस 60 डिग्री, विच इज इक्वल टू 90 डिग्री. एंगल एपीबी 90 डिग्री हो गया. अब मुझे क्या प्रूफ करना है, एडी इज इक्वल टू डीपी, एडी इज इक्वल टू डीपी प्रूफ करना. चलो करते प्रूफ, देखते क्या होता है. ओके, नाउ द बाइसेक्टर ऑफ दीज एंगल्स मीट हियर, प्रूफ दैट. ये हमें प्रूफ करना है. देखो भाई, ये एंगल तो हमारा 30 डिग्री होगा, ये एंगल 30 डिग्री होगा, ये पूरा का पूरा एंगल 60 डिग्री है, तो ये वाला एंगल कितना होगा, 120 डिग्री होगा. एंगल ए प्लस एंगल डी इज इक्वल टू 180 डिग्री, तो एंगल डी विल बी इक्वल टू 180 डिग्री माइनस ऑफ 30 डिग्री, 180 डिग्री माइनस ऑफ 30 डिग्री विच इज इक्वल टू, एंगल डी विल बी इक्वल टू 180 डिग्री माइनस 60 डिग्री इज इक्वल टू 120 डिग्री. से यस और नो, बोलो यार. हेलो हेलो, एम आई ऑडिबल? यस सर. एंगल डी विल बी इक्वल टू 120 डिग्री. क्या हुआ भाई, थक गए क्या? थक गए क्या? नो सर. तो फिर कमॉन यार, एंगल डी विल बी इक्वल टू 120 डिग्री. अब अगर एंगल डी 120 डिग्री है एंड आई नो दैट दिस एंगल डी ए पी इज इक्वल टू 30 डिग्री, अभी अभी ऊपर निकाला था, देयरफॉर एंगल डी पी ए विल बी इक्वल टू 180 डिग्री माइनस ऑफ, डी पी ए विल बी इक्वल टू 180 डिग्री माइनस ऑफ 120 डिग्री प्लस 30 डिग्री विच इज नथिंग बट इक्वल टू 30 डिग्री. तो सर ये वाला एंगल जो मेरा हुआ, ये वाला जो एंगल हुआ सर, ये एंगल 30 डिग्री हो गया. ठीक है, अब ये एंगल 30 डिग्री हो गया. अब ट्रायंगल डीएपी की बात करते हैं. साइड अपोजिट टू इक्वल एंगल्स आर इक्वल, ये बात हमने पढ़ी थी. देखो हमने ये पढ़ा था कि एक ट्रायंगल में अगर दोनों साइड्स दोनों एंगल्स इक्वल हो तो ट्रायंगल क्या हो जाता है, आइसोसेलेस ट्रायंगल. आइसोसेलेस ट्रायंगल के दोनों साइड्स क्या होते हैं, इक्वल. अब अगर मैं इस ट्रायंगल की बात कर रहा हूँ डीएपी, ये वाला एंगल 120 डिग्री है, ये वाला एंगल 30 डिग्री है, ये वाला एंगल 30 डिग्री है, इसका मतलब ये दोनों एंगल्स इक्वल है. सो फ्रॉम हियर आई कैन से दैट डीए इज इक्वल टू डीपी. बात समझ में आई? बात समझ में आई? यस सर. यस सर. ठीक है सर. सिमिलरली यू कैन यूजिंग द सेम थिंग यू कैन प्रूव दैट दिस पीसी विल बी इक्वल टू बीसी. यूजिंग द सेम लॉजिक यू कैन प्रूव दैट पीसी इज इक्वल टू बीसी. ठीक है सर. अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, हो जाएगा ना पीसी इक्वल टू बीसी या नहीं हो पाएगा? सेम काम करना है बट यू हैव टू कंसिडर द डिफरेंट ट्रायंगल. भाई हो जाएगा कि नहीं होगा, से यस और नो. सर हो जाएगा. तो हो जाएगा तो करके मेरे को आप लोगों को बताना है. सी आफ्टर फिनिशिंग दिस एक्सरसाइज आई विल आस्क यू ऑल टू सबमिट द होमवर्क एंड देन आई विल चेक. यस सर. गुड. The diagonals of a parallelogram PQRS intersect at O, a line through O intersects PQ at M and RS at N. Prove this. PQRS. The diagonals intersect at O. A line through O intersects PQ at M and PQ at M and RS at N. ये वाली हो गई भाई हमारी लाइन. ये वाली हो गई हमारी लाइन. ठीक है. अब मुझे ये प्रूफ करना है कि OM is equal to ON. सर मुझे ये प्रूफ करना है कि OM is equal to ON. हो जाएगा? किसी ने किया ये प्रूफ? नहीं किया. देखो जो बोल रहा हूं वो ध्यान से सुनना. मैं दो ट्रायंगल्स की बात कर रहा हूं. इन ट्रायंगल ओ एम पी एंड ट्रायंगल ओ एन आर. मैं दो ट्रायंगल्स की बात कर रहा हूं, ट्रायंगल ओ एम पी एंड ट्रायंगल ओ एन आर.
क्या मिल रहा है सर, जरा ध्यान से देखें, जरा ध्यान से देखें और बताएं, क्या एंगल वन इज इक्वल टू एंगल टू है? इज एंगल सॉरी इज एंगल वन इज इक्वल टू एंगल टू? यस बिकॉज दे आर, यस बिकॉज दे आर ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स. सर सिमिलरली इज एंगल थ्री इज इक्वल टू एंगल फोर? Is angle 3 is equal to angle 4? Yes, sir. Why? Yes, sir. Why? Sir, vertically opposite. Vertically angle. Opposite. Vertically angles. Opposite. Very good. Very good, bhai. Vertically opposite angles. Further, sir, is OP is equal to OR? OP is equal to OR? Yes, sir. Yes, why? Sir. Why? क्राइटेरिया सेवेंथ स्टैंडर्ड में थोड़ा सा पढ़ा था. दीज टू ट्रायंगल्स आर कॉन्ग्रुएंट बाय एंगल साइड एंगल कॉन्ग्रुएंसी क्राइटेरिया. एंगल साइड एंगल कैसे? ये वाला एंगल इस एंगल के बराबर है, ये वाला एंगल इस एंगल के बराबर है, और इन दोनों एंगल्स के जो बीच की साइड है, द साइड्स इंक्लूडेड बिटवीन द दीज टू एंगल्स इज इक्वल टू द साइड इंक्लूडेड बिटवीन द अदर टू एंगल्स ऑफ द अदर ट्रायंगल. तो सर कैन आई से दैट दीज टू ट्रायंगल्स आर कॉन्ग्रुएंट बाय एंगल साइड एंगल कॉन्ग्रुएंसी क्राइटेरिया? नाउ व्हेन आई हैव सेड दिस, हैविंग सेड दिस सर, व्हाट आई कैन ऑल्सो से दैट OM इज इक्वल टू ON, OM इज इक्वल टू ON बाय CPCT. CPCT एक क्राइटेरिया होता है, कॉरेस्पॉन्डिंग पार्ट्स ऑफ कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल्स आर इक्वल. ठीक है, इसके बारे में थोड़ा सा हम लोगों ने सेवंथ में पढ़ा था, इसके बारे में डिटेल में हम लोग नाइन्थ में पढ़ेंगे. बहुत लंबा चैप्टर है, इतना लंबा चैप्टर है, ठीक है, कोई चिंता मत करो, बहुत लंबा चैप्टर है, पढ़ेंगे इसके बारे में. अभी जिनको दिक्कत हो रही है, जिनको समस्या हो रही है, एक बार सेवंथ स्टैंडर्ड की टेक्स्ट बुक में ये वाला चैप्टर एक बार देख लेना. ठीक है, नहीं समझ में आता है तो बताना, आई विल एक्सप्लेन यू आउट. ओके, सो वी हैव डिस्कस्ड ऑल द 15 क्वेश्चंस, बट दैट एक्सप्लेनेशन विल बी हेल्ड इन एक्स्ट्रा क्लासेस. हाँ, वो रेगुलर क्लास में एक्सप्लेनेशन इज नॉट पॉसिबल. चलो अब हम एक्सरसाइज नंबर टू की बात करते हैं. एक्सरसाइज नंबर टू, हाँ बोलिए, थ्री की बात, एक्सरसाइज थ्री की बात कर लो यार. चलो यार, एक्सरसाइज नंबर थ्री, बताओ भाई, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17, एनी क्वेश्चन इन विच यू हैव डाउट? नाइन्थ ओके. और कोई नाइन्थ से पहले? क्या बोल रहे बेटा? क्या नॉट गेटिंग सर? क्वेश्चन नाइन, नाइन से पहले एनी क्वेश्चन बिफोर क्वेश्चन नंबर नाइन? एनी क्वेश्चन बिफोर क्वेश्चन नंबर नाइन? नो क्वेश्चन. ओके, नाइन्थ के बाद एनी क्वेश्चन आफ्टर क्वेश्चन नंबर नाइन? नो क्वेश्चन. क्वेश्चन टेन ऑल्सो, क्वेश्चन नंबर टेन ऑल्सो, ठीक है. चलो क्वेश्चन नंबर नाइन एंड टेन, यू गाइस हैव डाउट इन दीज क्वेश्चंस. चलो क्वेश्चन नंबर नाइन एंड टेन देखते हैं. द डायगोनल्स ऑफ ए रेक्टेंगल 15. ओके, और फिर नो मोर, नो मोर, ठीक है. द डायगोनल्स ऑफ ए रेक्टेंगल इज थ्राइस द स्मॉलर साइड. द डायगोनल ऑफ ए रेक्टेंगल इज थ्राइस द स्मॉलर साइड. द रेशियो ऑफ इट साइड्स इज, भाई डायगोनल का जो रेक्टेंगल का जो डायगोनल होता है, डायगोनल का रेक्टेंगल नहीं, रेक्टेंगल का जो डायगोनल होता है, मान लो सर यू आर नॉट ऑडिबल.
Sir, you are not audible. Sir, you are still not audible. Yes, sir, you are not audible. Chalo. I'm audible, I guess, right? Yes, sir. Okay. Chalo. So what I was saying, that the diagonal of a rectangle is, the diagonal of a rectangle is thrice the smaller side. Maan lo, ye jo A hai, ye choti side hai. So the diagonal, this is the rectangle A, B, C, D. So AC will be equal to 3 times of A. AC will be equal to 3 times of A. This is what is being given. The ratio of the sides is. Ab yahan kya karenge beta? Yahan pe Pythagoras theorem lagayenge. We know that AD square plus CD square. We know that AD square plus CD square is equal to AC square. Ab jara sides mein ratio laga do. So AD square is equal to A square. CD square is equal to B square. And this is equal to 3A whole square. Ab solve karo. B square will be equal to 8A square. Mujhse kya pucha hai? Mujhse pucha hai ratio of the sides. Ratio of the side pucha hai. Badi side divided by choti side ka ratio nikal do. So B square upon A square will be equal to 8. So B upon A will be equal to 2 root 2 is to 1. B upon A will be equal to 2 root 2 is to 1. Or the correct answer of this question will be option number B. Next, in a quadrilateral ABCD, AB is parallel to CD. In a quadrilateral ABCD, AB is parallel to CD. Maan lo bhai, AB is parallel to CD hai. Theek hai sir? Ab kya bol rahe hai? AD is equal to BC is equal to, AD is equal to BC is equal to 7. This is 7, this is 7. Okay, ye A aur B ko hata do. This is 7, this is 7. Now angle A is equal to 70 degree. Angle A is equal to 70 degree. Bahut achhi baat hai. Bahut khushi ki baat hai ki angle A is equal to 70 degree. Mujhse pucha hai the measure of angle C. Bhai, seedhi si baat hai. Opposite angles of a parallelogram are? Opposite angles of a parallelogram are? Equal. Equal. Bhai, agar... तो भाई अगर एंगल ए 70 डिग्री है तो एंगल सी कितना होगा बोलो यार 70 डिग्री होगा ना मैंने 20 डिग्री सुना किसी से 70 डिग्री होगा सो द करेक्ट आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन नो सर आई टोल्ड 71 ओके ओके सो द करेक्ट आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन विल बी 70 एक्सक्यूज मी सर यस बोलिए Sir, I use the same logic, but in the answer key it is 110, so that's why I had a doubt. In the answer key it is 110. AB is parallel to CD if AD is equal to BC is equal to 7 centimeter and angle A is equal to 70 degree, then the measurement of angle C is how much? AB is Excuse me, sir. Yes, yes. Sir, but it has not been given that it is a parallelogram. Exactly. It has been written it is a quadrilateral. Exactly. This is what was the mistake. See, it was necessary to commit this mistake. Why? Kyun sir? Kyun jaruri tha? Because sir, हम जब क्वेश्चन पढ़ते हैं तो हम कई बार ऐसी गलतियां करते हैं देखो आपके दोस्त ने क्या किया आपके दोस्त ने सीधे सीधे उसे पैरेललोग्राम मान लिया और सीधे सीधे उसने उस एंगल का 70 डिग्री आंसर दे दिया और देखो भाई वो आंसर दिया हुआ भी है लेकिन जो दिखता है जैसा दिखता है वैसा होता नहीं है दिस इज द केस ऑफ एन आइसोसेलेस ट्रेपेजियम और आइसोसेलेस ट्रेपेजियम के जो अपोजिट एंगल्स होते हैं सर वो सप्लीमेंट्री होते हैं द अपोजिट एंगल्स ऑफ ए आइसोसेलेस ट्रेपेजियम आर सप्लीमेंट्री व्हाई दिस इज एन आइसोसेलेस ट्रेपेजियम लेट मी एक्सप्लेन यू दिस इज माय क्वेश्चन ए बी सी डी ए बी इज पैरेलल टू सी डी
AB is parallel to CD, AD is equal to BC, AD is equal to BC is equal to 7. तो बेटा जब हम लोग isosceles जब हम लोग quadrilateral के parts पढ़ रहे थे तो एक quadrilateral हमने पढ़ा था जिसका नाम था isosceles trapezium. एक ऐसा ट्रेपेजियम जिसके नॉन पैरेलल साइड्स इक्वल होते हैं. वहां हमने एक चीज देखी थी कि सर द अपोजिट एंगल्स ऑफ एन आइसोसेलिस ट्रेपेजियम आर इक्वल. द अपोजिट एंगल्स ऑफ एन आइसोसेलिस ट्रेपेजियम आर इक्वल. सो माय डियर फ्रेंड इफ एंगल द अपोजिट एंगल्स ऑफ एन आइसोसेलिस ट्रेपेजियम आर सप्लीमेंट्री. आई एम सॉरी द अपोजिट एंगल्स ऑफ एन आइसोसेलिस ट्रेपेजियम आर सप्लीमेंट्री. क्या है इसका लॉजिक, कैसे आया ये प्रूफ, इसके बारे में हम बाद में बात करेंगे बिकॉज this proof is not in your syllabus, so I won't be talking about this proof. So what I will have is the the opposite angles of an isosceles trapezium are supplementary. Please write it down. Opposite angles of isosceles trapezium are supplementary. ये बात हम लोगों ने theory discuss करते वक्त भी की थी. Supplementary. ठीक है सर. सप्लीमेंटरी मतलब दोनों का सम 180 डिग्री होता है. तो अगर ये एंगल 70 डिग्री है तो ये वाला एंगल 110 डिग्री होगा. ठीक है बोलो यार. यस सर. चलो सर आगे देखते हैं. नेक्स्ट क्वेश्चन इज सेइंग इन द गिवन डायग्राम एन इक्विलेटरल ट्रायंगल ईडीसी सरमाउंट्स एन स्क्वायर. बहुत अच्छी बात है, बहुत खुशी की बात है. तो मुझे अल्फा की वैल्यू निकालनी है वेयर ईडीसी इज अल्फा. मुझे एक्स की वैल्यू निकालनी, मेरे को एंगल बीईडी की वैल्यू निकालनी है विच इज रिप्रेजेंटेड बाय एक्स. देखो भाई स्क्वायर के सारे एंगल्स 90 डिग्री के होते हैं और इक्विलेटरल ट्रायंगल के सारे एंगल 60 डिग्री के होते हैं. तो ध्यान से देखिए इफ दिस एंगल इज 90 डिग्री, लेट मी इनलार्ज इट इफ आई कैन. देखो जरा ध्यान से देखना, इफ दिस एंगल इज 90 डिग्री, दिस एंगल इज 60 डिग्री, तो सर एंगल ईसीबी विल बी इक्वल टू 150 डिग्री, राइट. फर्दर सर ईसी इज इक्वल टू बीसी. व्हाई? अब देखो ध्यान से, ईसी इज इक्वल टू सीडी बिकॉज दिस इज एन इक्विलेटरल ट्रायंगल. बीसी इज इक्वल टू ईसी, बीसी इज इक्वल टू ईसी बिकॉज दिस इज एन स्क्वायर. बीसी इज इक्वल टू सीडी, देयरफॉर आई कैन से दैट ईसी इज इक्वल टू बीसी. If EC is equal to BC, therefore, my dear friend, this becomes an equilateral. तो ये दोनों angles equal हो गए, ये दोनों sides equal हो गए. दोनों sides equal हो गए तो अगर ये वाला angle alpha है sir, तो ये वाला angle भी alpha ही होगा. तो alpha plus 150 degree is equal to 180 degree. So alpha will be equal to 15 degree. तो अब सर अगर अल्फा 15 डिग्री है, ये पूरा एंगल 60 डिग्री है, तो एक्स डिग्री विल बी इक्वल टू 60 डिग्री माइनस 15 डिग्री व्हिच इज इक्वल टू 45 डिग्री. सो द करेक्ट आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन विल बी ऑप्शन नंबर ए, दैट इज 45 डिग्री. बात समझ में आ गई? द करेक्ट आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन विल बी ऑप्शन नंबर ए, दैट इज इक्वल टू 45 डिग्री. इज इट क्लियर? Is it clear? Say yes, yes or no. Sir. Yes, sir. Very good, sir. आगे बढ़ते हैं, sir. Okay. Exercise number 3. Any question? Sir, this was exercise 3 only. Okay. Exercise number 2. Any question? Question number 3. Okay. चलो. The diagonal of a square with area 9 meter square divides the square into 4 non-overlapping triangles. What is the sum of the perimeter of the 4 triangles? देखो भाई, ये जो diagonal है square का, it divides the square into 4 non-overlapping triangles. और square का area कितना दिया हुआ था? Square का area 9 meter square दिया हुआ था. तो भाई ये वाली जो साइड है, ये वाली साइड 3 हो जाएगी, ये वाली साइड 3 हो जाएगी, ए बी सी डी. सो ए सी विल बी इक्वल टू
AC will be equal to 3√2. Square root of 3 square plus square root of 3 square. कैसा आया सर? This is equal to square root of 3 square plus square root of 3 square, which is equal to square root of 18, which is equal to square root of 3 into 3 into 2, which is equal to 3√2. तो AC will be equal to 3√2. अब सर, diagonals of a square are equal to each other and they bisect also each other. तो ये जो side होगा, now see, this AO will be equal to AO will be equal to half of 3√2. अभी इसको solve मत करो, परेशान हो जाओगे. And this AO will be equal to OB, will be equal to OC, and will be equal to OD, which will be equal to half of 3√2. अब मुझे diagonals का सब, देखो मुझे क्या करना है, मुझे इन triangles के perimeter का सम निकालना है. Triangles के perimeter का सम मतलब इस साइड को ऐड करो, इस साइड को ऐड करो, इस साइड को ऐड करो और इस साइड को ऐड करो. इसके अलावा क्या ऐड करो, इसके अलावा क्या ऐड करो सर, इसके अलावा आपको ऐड करना है सर जी, इसको ऐड कीजिए, इसको ऐड कीजिए, ये आपको ऐड करना है. सो दिस विल बी इक्वल टू 3 + 3 + 3 + 3 + 4 × 1/2 × 3√2, विच इज इक्वल टू 12 प्लस, ये 2 हो जाएगा, 12 + 6√2. दिस विल बी योर आंसर. सो योर करेक्ट आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन विल बी 12 + 6√2. None of these will be your answer. None of these will be your answer because the correct answer of this question will be equal to 12 + 6√2. ठीक है भाई, बात समझ में आ गई? Yes sir. Just check the answer and confirm me once. What is the answer? Is it 12? Yes sir, it is none of these. ठीक है, चलो फिर. Any other thing? Question number four will also be done like this only. The area of the isosceles trapezium. Area निकालने के लिए आप पहले इस triangle का area निकालो, फिर आप इस figure का area निकालो, और फिर आप इस figure का, इस triangle, इस figure का area निकालो, और तीनों areas को आप अब इन तीनों का एरिया निकालो और इसको ऐड कर दो. नाउ सी, ईएम विल बी इक्वल टू, ईएम की जो वैल्यू आएगी डेट विल बी इक्वल टू 12² - 6√3² ईएम स्क्वायर विल बी इक्वल टू 12² - 6√3² दैट इज इक्वल टू 144 - 108. इन दोनों को जब आप माइनस करेंगे सर, तो हाउ मच यू आर गोइंग टू गेट? 36. यू विल गेट 36. सो ईएम विल बी इक्वल टू 6. ईएम विल बी इक्वल टू 6. एफएन विल आल्सो बी इक्वल टू 6. ईएम विल बी इक्वल टू, एफएन विल बी इक्वल टू 6. ये अगर वैल्यू 3 है तो ये वैल्यू भी 3 हो जाएगी. तो इस ट्रायंगल का एरिया आप निकाल सकते हैं हाफ इंटू 6 इंटू 6√3. लेट मी राइट, रेस्ट आई विल लीव टू यू. हाफ इंटू 6 इंटू 6√3 प्लस ये वाला जो ट्रायंगल है सर, इधर वाला, इसका एरिया कितना हो जाएगा? हाफ इंटू एरिया ऑफ फिगर नंबर 3 विल आल्सो बी इक्वल टू हाफ इंटू 6 इंटू 6√3. हाफ इंटू 6 इंटू 6√3 और प्लस ये जो फिगर होगी, इसका जो एरिया है ये कितना हो जाएगा? दिस इज इक्वल टू 6√3 × 3. सो बेसिकली दिस इज इक्वल टू 18√3 दैट इज इक्वल टू कितना आया भाई? 18√3 प्लस. सो नाउ दिस विल बी योर आंसर, दिस विल बी योर आंसर. ठीक है, तो एड सॉल्व कर लेना, व्हाट एवर वैल्यू यू आर गेटिंग दैट विल बी योर आंसर. इज इट ओके
Is it okay? Say yes or no, please. Yes. This will be 18 root 3 plus 18 root 3 plus 18. So finally, I will have 18 multiplied by 2 root 3 plus 1. This will be your area of the figure. So this will be your area of the figure, this one. Any other question? Yes, sir. Ambolia. Sir, question number 7 and 8. 7 and 8. Okay. The diagonals of a parallelogram intersect. Ek minute. Anybody else? Have you guys solved the question or not? Tell me. The diagonals of a parallelogram intersect each other at O if angle DAC is equal to 30 degree and angle AOB is equal to 70 degree, then find angle DBC. But dekho, ye jo parallelogram hai, iske jo diagonals hai, they are intersecting at O. A, B, C, D, the diagonals of a parallelogram are intersecting at O. Theek hai? Now, if angle DAC, this angle is equal to 32 degree, further angle and angle AOB is equal to 70 degree. Angle AOB is equal to 70 degree, sir. I have to find angle DBC. Angle DBC nikalna hai, sir. Chalo nikal dete hain. Dekho bhai, agar ye angle 70 degree hai, to ye wala angle 110 degree hoga. Ye wala angle agar 70 degree hai, to ye wala angle 110 degree hoga. Agar ye wala angle 110 degree hai, to can I find this angle? क्या हुआ भाई, कुछ बोल क्यों नहीं रहे हैं आप लोग? Yes, sir. एक काम करते हैं, आप लोग इस क्वेश्चन को एक बार ट्राई करो, क्वेश्चन नंबर 7th एंड 8th को. आई विल रिज्यूम विद दिस क्वेश्चन इन द नेक्स्ट क्लास एंड आफ्टर डिस्कसिंग दीज टू क्वेश्चंस आई विल स्विच टू द नेक्स्ट चैप्टर. ठीक है, आफ्टर डिस्कसिंग दीज टू क्वेश्चंस आई विल स्विच टू द नेक्स्ट चैप्टर. सो व्हाट आई विल डू नाउ इज आई विल एंड योर सेशन नाउ.